हमारी इस गेट पर डोर लॉक इंस्टॉलेशन है। आज CPU प्लस कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक इंस्टॉल होगा। ये अपना सीढ़ी वाला गेट है, स्टेज अपने ऊपर जा रही है, साइड की सीढ़ी वाला गेट है अपना, इसके ऊपर डोर लॉक इंस्टॉलेशन है। जो हमारे डोर लॉक की सेटिंग आएगी, इस लॉक के जस्ट ऊपर लगाएंगे हम। ये कुंडी हमारी सेम रहेगी, ये लॉक हमारा सेम रहेगा, इसके ऊपर जस्ट फिटिंग करेंगे डोर लॉक की CPU प्लस कंपनी की इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक की। इसकी हाइट हमें उठानी पड़ेगी लॉक के अकॉर्डिंग। आप देख सकते हैं जो लेवल बनना है, एटलीस्ट इस लेवल से ऊपर लेना पड़ेगा हमें लॉक को। अभी सेटिंग बनेगी चद्दर पत्ती लगा के, प्रॉपर केसिंग बना के इसकी, तब डोर लॉक इंस्टॉल करेंगे हम इस पर। जो हमारा डोर लॉक रहेगा इस जगह पर सेट होगा, CPU प्लस कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक। ये हाइट हमें उठानी पड़ेगी, एटलीस्ट हमें जो लॉक है अपना इतना ऊपर उठाना पड़ेगा, तो सेटिंग बनेगी इसकी। जो लॉक की सेटिंग हमारी इस जगह पे आ रही है, कहाँ है ये ऐसे उठेगा हमारा डोर लॉक। तार लगाना था, तार लगाना था CPU प्लस कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक इंस्टॉलेशन विद कार्ड एक्सेस डिवाइस। ये हमने इसका लेवल ले लिया है अपना एंगल से, चौखट से अपना। ये पाइप हमारा इस तरह से आ जाएगा, डब्बी से बना देंगे इसके थ्रू हम। गेट ऑटोमेटिक हमारा उठ जाएगा, फिर ये इस लेवल पे आ जाएगा। उठने के बाद 4 पंछी काट के ऐसे नीचे ऐसे ऊपर लगा देना, उसकी चद्दर लग जाएगी, सेटिंग बन जाएगी। इस निशान से ऊपर हाँ, इस निशान से ऊपर रखना हमें, निशान से ऊपर पाइप। हाँ, निशान से ऊपर पाइप, निशान से मिला के ऊपर, जो भी कैसे कह लो आप, ऐसे आ जाएगा अपना। ये छोटा कटेगा, और ये जो है ना, इस हमारा चौकटी इतनी आ रही है, चौकटी पीछे लेना पड़ेगा हमें इसको। ये इतना इतना रखो इसको यहाँ से। बहुत बढ़िया। हमारे शिवम भाई हैं, बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस है डोर लॉक लगाने का। चौक से बस भाई प्रॉपर सेटिंग बनाते हुए हमारे शिवम भाई, ठीक है, बहुत बढ़िया है जी। इसका बेस बनाते हुए तैयार करते हुए हम छोड़ दो। इलेक्ट्रिक लॉक के साथ फिंगरप्रिंट होता है हमारे पास ना। इलेक्ट्रिक लॉक लगाने के बाद फिंगरप्रिंट होता है हमारे पास। एक 2 तरह के लॉक होते हैं फिंगरप्रिंट में, एक तो हैंडल वाला होता है फिंगरप्रिंट वाला, वो तो नहीं होता है जी हमारे पास इलेक्ट्रिक लॉक के साथ फिंगरप्रिंट वाला होता है। लॉक अलग लगता है आपका, इलेक्ट्रिक लॉक अलग लगता है, और फिंगरप्रिंट डिवाइस अलग लगता है। इस तरह से होता है हमारे पास। ये हमारे शिवम भाई बहुत बढ़िया तरीके से वेल्डिंग करते हुए, सेटिंग बनाते हुए अपना डोर लॉक के लिए। CPU प्लस का इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक इंस्टॉलेशन है यहाँ पे हमारी सीढ़ी के गेट पे। हाँ, तो यहाँ तक चाहिए क्या? हाँ, ये तक चाहिए जी। यहाँ से इसको क्रॉस बैंड कर देना आप, तो और पीछे से कर लो, कोई दिक्कत नहीं। 1.5 इंच है ना। इधर हो गई 2.2, इधर हो गई 2.2 इंची हो। ये साइड में पड़ा है कोने पे, आराम से आ जाएगा। बस ठीक है कैसे बस ठीक है, बहुत जगह ठीक है।
बहुत बढ़िया तरीके से सेटिंग बनाई है हमारे शिवम भाई ने, खूबसूरती के साथ डोर लॉक इंस्टॉल करवा रहे हैं ये, प्रॉपर फिनिशिंग वाला सेटिंग वाला बनवा के। इसे कहते हैं एक्सपर्टीज़, अपने काम में माहिर होना। बहुत बढ़िया सेटिंग बनाई है भाई शिवम भाई ने हमारे, ये प्रॉपर फिटिंग के साथ डोर लॉक इंस्टॉल होगा हमारा। प्रॉपर सेटिंग आ रही है हमारी इसकी। मैं कुंडी लगा रहा हूँ भाई जी अंदर से। बिल्कुल लगा लो। मेरा चश्मा तो आज छिद रहा है। इस जगह लगा पे तुम्हारे सिर पे लगा, मेरे सर्विस को ना दिक्कत हो रही है। चौक मार दिया इस पर हमने, निशान हमारा आ गया इस जगह पे। ये हमारी कटिंग हो जाएगी यहाँ पर इस तरह से, ये पत्तियाँ पे सेट हो जाएगी अपना। एक नया तरीका है सेटिंग बनाने का, डब्बी निकालने का। ये एक्सपर्टीज़ है भाई की, इस तरह से निकालेंगे। प्रॉपर कटिंग डब्बे की। अभी मैं बैठा दूंगा। हट गया। बुलाई जा रही ना। प्रॉपर कटिंग करी भाई ने, ये प्रॉपर बैटरी पत्ती हमारी अब यहाँ पे इस जगह पे बैठिए। मक्खन काम किया हमारे शिवम भाई ने, बहुत गजब भाई, कुछ भी कह लो। ज़रा बड़ा कटा कर लो, होल्डर से निकाल दो, अंदर से निकाल दो होल्डर से। अंदर से नहीं, बात से। इसको इसके अंदर डालना पड़ेगा ना। डालो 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 ना, तो हो जाएगा ये। एक मिनट, अभी नहीं आ रही। ये पत्ती निकलेगी नहीं ये। प्रॉपर सेटिंग है इसकी अपना सिलेंडर की, बाहर की फेसिंग अपना इस तरह से है। अंदर अपने यहाँ पत्ती आ जाएगी, स्क्रू काटेंगे देन लग जाएगा हमारे सिलेंडर अपना।
देखो पहले। और यही दिखाना ठीक है। सेकंड पेज में काट दो फिर आपको ऐसे इसी तरह। क्या कह रहे हैं? मैं कह रहा सिफा फोटो आ रही सिफा एकदम। हेलो। अरे राम मत। हाँ हम नाराज नहीं हैं। वो तो एक ही टांगा बहुत है। एक नीचे भी लगा दो। अरे कहीं नहीं जा रहा वो। कहीं नहीं जाएगा पक्का। पक्का है। एक mm में नहीं लगेगा। ठीक है। मेरे को अच्छा दिखा बस। थोड़ा शांत रखो। तुम्हें बोलने की कुछ की जरूरत नहीं है। अभी मिस्त्री को देख रहा था, निंदा तोड़ा है मेरा। टचिंग मार देगा बस रुक जाए इतना हो जाए। हाथ गिर गया। हाँ बस साजी बस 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 हिलेगा नहीं। ऊपर दबाना है। हाँ पैसे मत दबाना सीधा दबाना उसके बाद। लॉक को डोर लॉक को पक्का करते हुए ये हमारे शिवम भाई ताले को बहुत खूबसूरती के साथ इंस्टॉल करवाया उन्होंने। प्रॉपर सेटिंग वगैरह बनवा के बहुत बढ़िया तरीके से सूझ बूझ के साथ। ठीक है। बहुत बढ़िया है जी। जब डोर लॉक इंस्टॉल हो गया इस पे प्रॉपर फिटिंग में सेटिंग वगैरह बना के अपना चाबी में डोर लॉक खुल जाएगा। इस तरह से CP+ कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक डोर लॉक इंस्टॉलेशन।